तो दोस्तों ये है एल कंपनी का YDM 413 ए। ये ग्लास के दरवाजे पे लगाया जाता है दोस्तों। ये लॉक बॉडी कुछ इस प्रकार का है। ये फ्रंट पैनल है और ये हमारा बैक पैनल है। और इसके साथ और भी एक साइड में जो लगाने के लिए आता है वो इस तरह का है। जहाँ डबल डोर होता है वहाँ इस तरह का लगाया जाता है। ये बैटरी वगैरह हार्डवेयर वगैरह है। और ये जहाँ पतला दरवाज़ा हो वहाँ लगाएंगे वार्सल। तो चलिए इसको हम लगा के दिखाते हैं आपको। कुछ इस तरह से दिखेगा लगने के बाद। देख सकते हैं एकदम स्टैंडर्ड हाइट पे है। यहाँ पे पहले मार्क कर लेते हैं। मार्क करके उसके बाद इसको लगाते हैं। इसका जो लोहे का प्लेट है इसको चिपकाया जाता है। कुछ इस तरह से चिपका देंगे। तो देखते जाइए आगे आगे कैसे कैसे हम लगाते हैं।
इसमें फिंगर ऐड करने के लिए पहले यहाँ पे आर बटन है ना, यहाँ पे आर बटन है, यहाँ आर बटन है ना, इसको एक बार प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद आगे से जो भी नंबर डालना है 1 2 1 2, फिर पीछे से आर बटन एक बार प्रेस कर देंगे। सेट हो गया ये पासवर्ड। अच्छा, पासवर्ड ऐसे सेट हो गया। हाँ, अगर इसमें फिंगर ऐड करना है तो पीछे से आर बटन दबाइए, पीछे से आर बटन दबा के और आगे से स्टार दबाएंगे। अच्छा। अब 8 बार फिंगर यहाँ टच करेंगे, फिंगर ऐड हो जाएगा। अच्छा। और उसके बाद फिर इंड करना है, आर बटन दबा देंगे।